वालेकुम जी। आज हमारे पास आया है MI11 अल्ट्रा 12256 डुअल सिम अप्रूव है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा फ़ोन है। 120x जूम है इसका। डुअल सिम अप्रूव है। 12256 है। आपको चेक करा देता हूँ, चेक करें। 12256 डुअल सिम 120x जूम भी मैं इसका आपको चेक करा देता हूँ, चेक करें। वन 120x जूम है। 12256 है। डिस्प्ले भी इसका माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत डिस्प्ले है। बहुत ही खूबसूरत फ़ोन है ये। रेट भी इंशाल्लाह लव यू वाला होगा। जिस भी भाई को चाहिए रब्ता कर ले। शॉप की लोकेशन है शॉप नंबर 3C फर्स्ट फ्लोर, सिंगापुर प्लाजा, सदर रावलपिंडी। इसके बैक पे भी ये डिस्प्ले है, चेक करें। जिस भी भाई को चाहिए रब्ता कर ले।